بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہیلو ایوری ون, میں ہوں شہاب اسلام اور آج کی اس ویڈیو میں مائیکروسافٹ ایکسل کے اندر ایم ایس پروجیکٹ جو ہوتا ہے کنسٹرکشن کا, اس میں اسٹرکچرل, آرکیٹیکچرل اور الیکٹریکل, میکنیکل, سول اسٹرکچرل, ان سبھی کے بارے میں بتاؤں گا. مائیکروسافٹ ایکسل کو اوپن کیا ہوا ہے میں نے, تو آئیے آج کی اس کلاس کو اسٹارٹ کرتے ہیں. ورک ٹائپ کر لیتے ہیں یہاں پہ, جو کیٹیگریز ہوں گی ساری وہ انٹر کریں گے. زوم میں نے تھوڑا سا بڑا کر لیا یہاں پہ. آرکیٹیکچرل الیکٹریکل میکنیکل سول اینڈ اسٹرکچرل. یہاں آ جائے گا ٹوٹل اماؤنٹ اور یہاں آ جائے گا ویکلی پروگریس. زوم تھوڑا سا میں کم کر رہا ہوں یہاں. اماؤنٹ پرسن اسٹیمیٹ اسٹارٹ فنش ڈیوریشن. اماؤنٹ میں آ جائیں گے یہاں پر, اس کا اماؤنٹ کر دیتے ہیں 15 لاکھ. اور اس کے 10 میکنیکل 9 لاکھ اور سول اینڈ اسٹرکچر کے کر دیتے ہیں 50 لاکھ. ان سبھی کو سلیکٹ کریں, یہاں نمبر سیکشن میں دیا ہوا ہے کاما, اور اس کے بعد ٹوٹل میں آئیں گے آلٹر ایکول سم. پرسن اسٹیمیٹ کے لیے ایکول فسٹ ویلیو جو اماؤنٹ کی آ رہی ہے آرکیٹیکچرل, اس کو سلیکٹ کرا ڈیوائڈ کر دیں گے ٹوٹل اماؤنٹ F4 ڈالر ایبسلیوٹ کریں گے, انٹر اور ڈریک. پرسنٹ پہ کلک کریں گے تو پرسنٹ لکھا ہوا آ گیا. یہاں پر ہم آلٹر ایکول کریں گے تو ایکول 100% ہونا چاہیے, بالکل صحیح ہے. اس کو میں بولڈ کر دیتا ہوں یہاں سے. اسٹارٹ اور ویکلی پروگریس اس کو سلیکٹ کرتے ہیں. اب اسٹارٹ کے اندر نیکسٹ. اب اس میں ویک کب اسٹارٹ ہو رہا ہے تو ویک 1, 2, 3 اسٹیپس سے ہم اس کو سلیکٹ کر لیتے ہیں. سول اینڈ اسٹرکچر پہلے ہوتا ہے تو اس کو ہم ایک کام کرتے ہیں, یہاں سے آتے ہیں اور سارٹ میں A to Z کر دیتے ہیں. نام سے نہیں, اماؤنٹ سے کریں گے. سارٹ میں آ کے لارجسٹ ٹو اسمالسٹ. اچھا ایسا کیوں ہے یہاں پہ, کیونکہ ٹوٹل سب سے بڑی ویلیو تھی اس لیے لارجسٹ ٹو اسمالسٹ میں یہ اوپر آ گیا ٹوٹل اماؤنٹ. تو اس کو میں کنٹرول زیڈ کر رہا ہوں. کنٹرول زیڈ کے ساتھ یہاں سے کلک اور کنٹرول شفٹ پلس رو ایڈ کریں گے پہلے, اس کے بعد اس میں آ جائیں گے اور فونٹس آرڈرنگ فلٹر میں لارجسٹ ٹو اسمالسٹ پہ کلک کریں گے تو یہ بیک ورڈ میں اس طرح سے آ جائیں گے. سب سے بڑی جو ویلیو ہوگی اسٹارٹ, اور اس کو F2 کر کے 1 کر رہا ہوں, یہ بھی چینج ہو گیا کیونکہ سارٹ جو ایک سیل سے کر رہے ہیں تو باقی ڈیٹا بھی اسینڈ ہو جاتا ہے, سارٹنگ میں آتا ہے. تو 1 week 2 week 3 week 4 week فنش یہاں کر دیتے ہیں اس کو. اس کو کر دیتے ہیں ویک 5 اور یہ ویک 3 سے اسٹارٹ ہوگا, اور اس کو کر دیتے ہیں 6 7 8 اور یہ 4 ویک میں ہوگا اور یہ ہوگا 5. تو ڈیوریشن میں آ جاتے ہیں. اب 1 سے 5 یہ 5 ہو گیا, 3 سے 6 4 یہ بھی 4 اور یہ بھی 4. اب یہاں سے ویک اسٹارٹ کریں گے,
टोटल 12 वीक का रखना है, तो यहाँ से वीक फिर 12 तक लेके जाएंगे। मैंने तकरीबन 8 वीक्स तक रखा है यहाँ, तो इसको सिलेक्ट करेंगे यहाँ से और 8 वीक तक ड्रैग करेंगे। ऑल सिलेक्ट, जूम टू सिलेक्शन, हेडिंग सिलेक्ट कर लेते हैं। होम में जाएंगे, यहाँ से अलाइन सेंटर, बोल्ड। अब सबसे पहले वीक 1 में आ जाएंगे, इक्वल जो यहाँ पर अमाउंट आ रहा है इसको डिवाइड कर देंगे ड्यूरेशन। डबल क्लिक एडिट कर रहा हूँ, अमाउंट सेलेक्ट नहीं करेंगे, इसको परसेंट सेलेक्ट होगा। परसेंट वैल्यू डिवाइड कर देंगे ड्यूरेशन से और F4 करेंगे क्योंकि दोनों को हमें ड्रैग करना है 5 तक, क्योंकि 5 वीक तक ये कंप्लीट करना है। तो यहाँ से 5 वीक तक कंप्लीट करने के लिए F4 दोनों एब्सोल्यूट करके परसेंट का साइन। उसके बाद सेकेंड जो है वो 3 वीक से स्टार्ट हो रहा है, इसमें आएंगे इक्वल परसेंट, इसका सेलेक्ट करेंगे, डिवाइड कर देंगे ड्यूरेशन दोनों को एब्सोल्यूट F4, और कहाँ तक होगा 4 6 वीक, इसको सेलेक्ट करेंगे और परसेंट पे क्लिक। नेक्स्ट हो रहा है 4 से, इक्वल परसेंट F4 डिवाइड ड्यूरेशन, एंटर। और कहाँ तक जा रहा है ये 7 वीक, परसेंट उसके बाद आ जाएगा 5, इक्वल परसेंट डिवाइड ड्यूरेशन F4 कर देंगे। इसको भी डॉलर एब्सोल्यूट की वीडियो देखनी है फर्स्ट, जो इस वीडियो को देख रहे हैं तो मेरे शाह इस्लाम यूट्यूब चैनल पे जाकर देख सकते हैं, एब्सोल्यूट के लिए होता है। इसको भी हम यहाँ से परसेंट पे क्लिक कर देंगे। कलर फिल करना चाह रहे हैं जितनी परसेंटेज है, या तो इसमें आ जाएंगे डेटा बार्स कंडीशन फॉर्मेटिंग में और यहाँ से इस तरह से ये कलर कर सकते हैं, और या कलर स्केल्स के रूल्स होते हैं डिफरेंट्स। अगर यहाँ से कोई रूल्स सेलेक्ट करना है तो ये रूल भी सेलेक्ट कर सकते हैं इसमें। नेक्स्ट, अब वीकली प्रोग्रेस टोटल करनी है हमें यहाँ पर, तो जो फर्स्ट सेल आ रहा है इधर आएंगे, ऑल्टर इक्वल प्लस किया और राइट साइड इसको ड्रैग करेंगे, कंट्रोल आर। नेक्स्ट हेडिंग आ जाएगी क्यूम्युलेटिव प्रोग्रेस, और इसमें आएंगे इक्वल, ऊपर वाली को सिलेक्ट करा इक्वल के बाद, सिंपल एंटर। और नेक्स्ट इधर आएंगे, इसमें हमने कहा प्लस करें इसको, और इसी के सेल के कॉर्नर पर आएंगे, ड्रैग मोड कर्सर एंड तक इसको ड्रैग कर देंगे, तो 100% आ जाएगा अमाउंट। अब यही पूरा कंप्लीट ग्राफ में दिखाना है, तो इंसर्ट में जाएंगे चार्ट, और यहाँ से कॉलम लाइन कोई सा भी स्टाइल यहाँ से चार्ट का आप सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी है, सिलेक्ट और वैल्यू शो करनी है, राइट क्लिक करेंगे ऐड डेटा लेवल्स, और इसको फॉर्मेट डेटा लेवल्स में जाएं, यहाँ से अलाइन टॉप अबव बिलो करना है, तो यहाँ से साइज एंड प्रॉपर्टीज अलाइनमेंट, और यहाँ दिया हुआ है हॉरिजेंटल, या तो यहाँ से इसको चेंज कर लें या फिर टॉप करना है सेंटर, या फिर यहाँ पे दिया हुआ है लेबल ऑप्शन और इसमें दिया हुआ है सेंटर अबव कर लेते हैं यहाँ से, और इसको क्लोज कर दें। बाकी चार्ट की फॉर्मेटिंग के लिए वही चार्ट टून डिज़ाइन फॉर्मेट मेन्यू आ रहे होते हैं यहाँ से, बने बनाए कोई डिज़ाइन यूज़ करना है ये भी सिलेक्ट कर सकते हैं, और इसके अलावा अपना कोई कलर फॉर्मेट वगैरह देना है तो वो देख लें। चार्ट ड्रॉ करने के बाद चेंज करना है तो चेंज चार्ट टाइप से यहाँ से आप कोई सी भी कैटेगरी सिलेक्ट कर सकते हैं। ओके, तो इस तरह से प्रोग्रेस आपके सामने आ जाएगी, बाकी फॉर्मेटिंग वगैरह इसकी रह गई है। ऑल सिलेक्ट, होम में आ जाए यहाँ से, ऑल बॉर्डर, ऑल बॉर्डर, और यहाँ से दे देंगे फिक्स आउटसाइड बॉर्डर, हेडिंग्स का कलर चेंज करना है, ऑल सिलेक्ट, और यहाँ से इसको बोल्ड कर दें, इसको भी ऑल सेलेक्ट कर रहा हूँ, हेडिंग आ जाएगी।
कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट एस्टिमेट अलाइन सेंटर, यहाँ से इसको मिडल कर दिया, बोल्ड ऑल सेलेक्ट कर रहा हूँ मैं, व्यू में जाएंगे जूम टू सिलेक्शन, और यहाँ से इसका कलर बोल्ड। तो इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, कोई भी चीज़ अगर समझ में नहीं आई हो कमेंट करके पूछ सकते हैं। मेन जो कैलकुलेशन थी वो मैंने इसके अंदर समझाई है, बाकी एडिशनल और चीज़ें भी इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। यहाँ से हेडिंग को ऑल सेलेक्ट करके कवर करना है मर्जेंट सेंटर, और इसको ऑल सेलेक्ट करें बॉर्डर और फिर ऑल बॉर्डर। तो चार्ट ग्राफ के हवाले से अगर डिटेल वीडियो चाहिए तो वो भी मेरे चैनल शाह इस्लाम यूट्यूब पे जाके देख सकते हैं। अपना ख्याल रखिएगा, फर्स्ट जो इस वीडियो को देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक बनते हैं और शेयर करें उनके साथ भी जो सीखना चाहते हैं। मैं माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल एडवांस और इंटरमीडिएट। तो अपना ख्याल रखिएगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। शाह इस्लाम को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।